आज की इस वीडियो में हमारे पास 16 प्रो मैक्स है जिसके बैक कैमरा में डॉट्स हैं और ये डॉट्स तब आते हैं जब बैक ग्लास टूट जाए या कैमरा ग्लास टूट जाए, उसके बाद टच चली जाए। फोन को डिसअसेंबल करके कैमरे को बाहर निकाल देंगे। उसके बाद मुतालिका कैमरे को इंटरनली ओपन कर लेंगे। वही 3 डॉट जो कैमरे में नजर आ रहे थे वो यहाँ डस्ट की सूरत में पड़े हैं। डस्ट पार्टिकल को अच्छी तरह क्लीन करके कैमरे को दोबारा बंद कर देंगे और बाकी कैमरों के साथ लगा के फोन के अंदर फिक्स कर देंगे। फिर कैमरा को टेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे किसी किस्म का डॉट नहीं आ रहा और सेटिंग में किसी किस्म का एरर भी नहीं आएगा। अगर आप भी इस तरह की रिपेयरिंग चाहते हैं या आप हमारा एडवांस लेवल का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे जरूर रब्ता करें।